तो गाइस फ़िलहाल जो मैं अभी दिल्ली मेट्रो में आ चुका हूँ और मैं खड़ा हूँ अभी मेवीवेयर फेज़ 1 मेट्रो स्टेशन पर। तो दोस्तों आप सभी लोग देख सकते हैं दिल्ली में जो आज कितनी तेज़ बारिश हो रही है। बहुत तेज़ बारिश हुई है, चारों तरफ सिर्फ दिल्ली में बारिश ही बारिश हो रही है और लोग जो दिल्ली मेट्रो में जगह देख रहे हैं, कोई जगह मिल जाए बचने के लिए बारिश से। तो गाइस ये सफाई वाले भैया हैं और ये स्टेशनों पर से पानी निकाल रहे हैं। दोस्तों दिल्ली ने आज शाम अपना एक अलग ही रूप दिखाया है। चारों तरफ जो है सुबह से बारिश हो रही है और अभी तक रुकने का नाम नहीं लिया है। आसमान में काले बादल छा चुके हैं और दिल्ली वासियों को बहुत परेशानी हो रही है। उससे लोग मेट्रो से ट्रैवल कर रहे हैं, रोड पर ट्रैवल करते हैं रोज़ ड्यूटी से आना जाना, तो उनको आने जाने में बहुत तो मैं जो अभी फ़िलहाल मेट्रो में से उतर चुका हूँ और चारों तरफ देखो नीचे पानी पानी और पाइप में से कितना पानी निकल। तो गाइस बारिश के बाद जो है ये है दिल्ली की स्थिति। रोडों पर जाम हो चुके हैं, चारों तरफ पानी भर चुका है गड्ढों में और चारों तरफ से बारिश पड़ रही है। अभी तक बारिश रुकने का कोई नाम नहीं है, लोग परेशान हो रहे हैं और काले बादल छाए हुए हैं। ये देखो कितना पानी भर चुका है, बहुत पानी भर चुका है रोडों पे। लोगों को आने जाने में बहुत तकलीफ़ हो रही है, चारों तरफ से पानी ही पानी और कुछ